Welcome all of you class. I am Dhrukesh Kumar Pandey. Class, I am going to explain a chapter and the name of this chapter is Executive. Class, in this chapter, Executive is one of the organ of government and today we will try to understand what is executive. Class, all the cabinet minister, prime minister, president, president is the chief executive, and IAS officer and their helping staff, they are collectively known as executive because they take the decision day to day, they take the responsibility of day to day administration. Okay, political head at the top and the IAS, PCS officers and their helping staff are working. They are collectively known as executives. Class, there are two types of the executive here. First type is the system based on the principle of collective responsibility, and second type of the executives are the working on the principle of individual responsibility. Suppose I take first the system which are based on the principle of collective responsibility. And they are basically two type, parliamentary and semi-presidential. So they are work on the principle of collective responsibility class. So class, in parliamentary form of the government, you know what are the feature of the parliamentary form of government? In the parliamentary form of government, executive is responsible to the legislature and the tenure of executive is uncertain, and executive is also the member of legislature, and executives are basically two types, nominal and real. Okay, these are the features of parliamentary form of the government. So the parliamentary form of executive is work on the principle of collective responsibility. Like in our India class, president is the nominal head and the real power in India is the in hand of council of minister headed by the prime minister. So in our class, in our country, our country is adopted the parliamentary form of government where president is the nominal head and the council of minister headed by the president is the headed by the prime minister is the real head. Okay, so there are two types, executive, nominal and real. So president is the nominal head in India. President is the President is the nominal head. Then the chief executive and prime minister is the head of the government. Okay. Prime Minister, the Council of Minister is head of the government, and President is the nominal head, head of the state. Okay, and in the parliamentary form of the government, executive is responsible to the legislature, and class, in the parliamentary form of government, executive is responsible to legislature. So executive होती है
लेजिस्लेचर के प्रति रिस्पॉन्सिबल होती है एंड और हेड ऑफ द स्टेट कौन होता है क्लास, हेड ऑफ द स्टेट इज द प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट इज द हेड ऑफ स्टेट, हेड ऑफ द गवर्नमेंट प्राइम मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होता है और हेड ऑफ द स्टेट जो है प्रेसिडेंट जो कि नॉमिनल हेड होता है, चीफ एग्जीक्यूटिव होता है क्लास। क्लास इफ यू आर लुकिंग इन द यूके यूनाइटेड किंगडम में आप देख लो तो वहाँ पे क्वीन एलिजाबेथ ही सी इज द हेड ऑफ द गवर्नमेंट, वो क्वीन है, ठीक है। क्वीन एलिजाबेथ सेकेंड नॉट ओनली ही वॉज द क्वीन ऑफ यूके बल्कि वो लगभग 15 ऐसे कंट्रीज हैं जिनकी वो हेड है, राज्य के प्रमुख हैं, तो दैट इज़ वाई। और उनकी भी पोस्ट क्या है, नॉमिनल ही है और दैट इज़ वाई जो सेरेमोनियल हेड उनको बोला जा सकता है। और चूंकि ब्रिटेन में भी सेम पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ द गवर्नमेंट है, वहाँ पे क्वीन हेड है, ठीक है, हेड के रूप में जैसे हमारे इंडिया में प्रेसिडेंट है तो सिमिलरली यूके में क्वीन है, क्वीन एलिजाबेथ सेकेंड है। तो हमारे इंडिया को आप रिपब्लिक कह लो, पार्लियामेंट्री रिपब्लिक कह लो, और यूके को आप क्या कहोगे, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, ठीक है। हमारे इंडिया में और यूके में सिमिलरिटी है, हमारे इंडिया में हेड ऑफ द स्टेट प्रेसिडेंट एंड इन यूके द हेड ऑफ द स्टेट इज क्वीन एलिजाबेथ सेकेंड, ठीक है। तो दोनों की पोजीशन नॉमिनल है, बट इंडिया को रिपब्लिक पार्लियामेंट्री कहेंगे और यूके को मोनार्क कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की कहेंगे, लेकिन दोनों ही स्थिति लगभग सेम है, दोनों ही पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ द गवर्नमेंट है, ठीक है। सो क्लास इन दोज डेज जर्मनी जापान इटली दे आर फॉलोइंग द पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ द गवर्नमेंट, इसको अडॉप्ट करते हैं, ठीक है। तो क्लास नाउ कम ऑन द सेमी प्रेसिडेंशियल, अगर हम सेमी प्रेसिडेंशियल की बात करें तो इसमें क्या है बेटा, सेमी प्रेसिडेंशियल में जनरली आपका श्रीलंका फ्रांस एंड रशिया में फॉलो होता है सेमी प्रेसिडेंशियल। और इसमें खास क्या है क्लास की जो प्रेसिडेंट भी होता है प्राइम मिनिस्टर भी होता है और प्रेसिडेंट को भी प्रेसिडेंट भी एक इलेक्टेड पर्सन होता है, प्रेसिडेंट की पावर भी इम्पॉर्टेंट होती है। प्रेसिडेंट चूंकि इलेक्टेड पर्सन है इसलिए उसकी पावर प्राइम मिनिस्टर से कम नहीं होती है। तो सेमी प्रेसिडेंशियल में प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर दोनों ही होते हैं, दोनों ही होते हैं, प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर दोनों ही होते हैं और दोनों की स्थिति दोनों बोथ आर इम्पॉर्टेंट। प्राइम मिनिस्टर चूंकि पब्लिक के द्वारा डायरेक्टली इलेक्टेड पर्सन है सो ही इज पावरफुल पर्सन, और प्राइम मिनिस्टर भी इलेक्टेड पर्सन है तो भी पावरफुल होता है। सपोज ये दोनों ही सेम पार्टी से बिलोंग करते हैं तब तो कोई दिक्कत नहीं, सपोज ये दोनों डिफरेंट पार्टी से बिलोंग करते हैं तो द चांसेस हैं कॉन्फ्लिक्ट से क्लैशेस हो सकते हैं। तो जो सेमी प्रेसिडेंशियल है वो पार्लियामेंट्री से कैसे अलग है कि प्रेसिडेंट को यहाँ पर सेमी प्रेसिडेंशियल में पब्लिक डायरेक्ट इलेक्ट करती है, बट पार्लियामेंट्री सिस्टम में क्या होता है प्रेसिडेंट जो है पब्लिक के द्वारा डायरेक्टली इलेक्ट नहीं होता है, उसकी स्थिति जानबूझ करके कमज़ोर कर दी जाती है, ठीक है। बट सेमी प्रेसिडेंशियल में प्रेसिडेंट को एक्स्ट्रा पावर मिल जाती है, जनता के द्वारा चुना हुआ इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव है, तो इस वजह से सेमी प्रेसिडेंशियल जो है उसमें खास ये है, इम्पॉर्टेंट ये है कि प्रेसिडेंट इज डायरेक्टली इलेक्टेड बाय द पीपल, प्रेसिडेंट की पावर कहीं से भी प्राइम मिनिस्टर से कम नहीं होती है। और आप ये कह सकते हो कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के जो दोष हैं जो डीमेरिट्स हैं वहाँ पर इसको ठीक किया गया है, और ये सेमी प्रेसिडेंशियल आजकल बहुत पॉपुलर है लाइक इन द फ्रांस,
Now come on the class in the presidential system. देखो क्लास जो प्रेसिडेंशियल सिस्टम है ये इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी के ऊपर काम करता है. लाइक आप अगर यूएसए में जाओगे तो यूएसए वॉज अडॉप्टेड दिस प्लान. जो मॉन्टेस्क्यू का जो पावर सेपरेशन ऑफ पावर का जो प्रिंसिपल है यूएसए ने हूबहू अपना लिया है. और यूएसए में जो एग्जीक्यूटिव है वो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ एग्जीक्यूटिव है जो इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी के प्रिंसिपल पे काम करता है. क्लास इन द प्रेसिडेंशियल सिस्टम ईच ऑर्गन एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेचर एंड जुडिशरी आर वर्किंग इंडिविजुअल. दे आर नॉट इंटरफेयरिंग इन द वर्क ऑफ ईच अदर. ठीक है, एग्जीक्यूटिव अपना देखता है, लेजिस्लेचर अपना देखता है, दूसरों के काम में इंटरफेयर नहीं करते हैं. बोथ आर इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन. जुडिशरी इज ऑल्सो इंडिपेंडेंट. ओके, जो प्रेजिडेंशियल फॉर्म ऑफ द गवर्नमेंट है उसमें एग्जीक्यूटिव जो लेजिस्लेचर का मेम्बर नहीं होता है. एग्जीक्यूटिव इज इलेक्टेड फॉर द 4 ईयर फिक्स टर्म. और जो एग्जीक्यूटिव होता है वो लेजिस्लेचर का मेम्बर नहीं होता है. एंड एग्जीक्यूटिव जो है लेजिस्लेचर के प्रति रिस्पॉन्सिबल नहीं होता है. और एग्जीक्यूटिव जो होता है प्रेजिडेंशियल फॉर्म में केवल एक ही होता है. जैसे यूएसए के प्रेजिडेंट हैं जो बिडन, तो वो एक ही हैं. आप उसमें आपको दो तरह के नॉमिनल रियल नहीं मिलेंगे. जो भी है बस एक ही है, वही एग्जीक्यूटिव है, चीफ एग्जीक्यूटिव क्लास. तो ये प्रेजिडेंशियल फॉर्म ऑफ द गवर्नमेंट की खूबियाँ होगी क्लास. और अमेरिका इज द बेस्ट एग्जाम्पल फॉर दिस टाइप ऑफ द प्रेजिडेंशियल सिस्टम. देखो प्रेजिडेंशियल सिस्टम में क्या, प्रेजिडेंट इज द हेड ऑफ द स्टेट. President is head of state. Head of state होता है, he is also the head of the government. He is also the head of government. Or he is not accountable to the legislature. He is not accountable to legislature. वो लेजिस्लेचर के प्रति अकाउंटेबल नहीं होता. जैसे आप पहली बार लोगों की पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में जो एग्जीक्यूटिव होता है लेजिस्लेचर के प्रति रिस्पॉन्सिबल होता है. लेकिन प्रेजिडेंशियल में जो एग्जीक्यूटिव है वो पार्लियामेंट के प्रति रिस्पॉन्सिबल नहीं होता है क्लास. तो यू आर लुकिंग दीज आर द डिफरेंसेस बिटवीन द पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ द गवर्नमेंट एंड प्रेजिडेंशियल फॉर्म में. ये आपके जो डिफरेंस आपको दिख रहे हैं. और यूएसए इसका बेस्ट एग्जांपल, यूएसए ने प्रेजिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को अपनाया है. मॉन्टेस्क्यू का जो प्रिंसिपल है उसको वो अपनाने वाला कंट्री यूएसए है. ठीक है, सारी पावर प्रेसिडेंट के हाथ में होती है. बल्कि यहाँ तो एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर दोनों एक दूसरे से कंपटीशन करते हैं, एक दूसरे पर इंटरडिपेंडेंट नहीं होते. बल्कि यहाँ तो बहुत ज़्यादा कंपटीशन देखने को मिलता है. एग्जीक्यूटिव अपने को सुप्रीम साबित करने की कोशिश करता है, लेजिस्लेचर अपने को सुप्रीम साबित करने की कोशिश करता है. तो ये प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में तीनों ऑर्गन इंडिविजुअली काम करते हैं कोई, और सब अपने को अपने मामले में इंडिपेंडेंट है, कोई किसी के मामले में इंटरफेयर नहीं करता है. तो जो सेपरेशन ऑफ पावर है उसका ट्रू हूबहू जो ओरिजिनल मॉडल है वो यूएसए ने अडॉप्ट किया क्लास. और देखो अब हम लोग क्लास नेक्स्ट जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं क्लास, उसमें ये है कि पार्लियामेंट्री एग्जीक्यूटिव इन इंडिया. ठीक है, तो नेक्स्ट टॉपिक इज पार्लियामेंट्री एग्जीक्यूटिव इन इंडिया.
executive in India. देखो क्लास जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के जो फीचर्स थे वो ड्यूरिंग द कॉलोनियल पीरियड जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 या 1935 में जो ब्रिटिशर्स ने हमारे इम्प्लीमेंट किया तो उसके दौरान वी विल लर्न अबाउट द पार्लियामेंट्री सिस्टम को हमने सीखा ब्रिटेन से. ब्रिटेन हमारे यहाँ जो कॉलोनियल मास्टर था तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के दौरान हम लोगों ने पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ सिस्टम को इंट्रोड्यूस हमारे यहाँ पहले ही हो गया था तो वी आर वेरी फेमिलियर हम लोग उसको समझे और जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कैसे काम करता उसको हम लोगों ने सीखा अंडर द कॉलोनियल रूल. और क्लास यही वजह है कि आज़ादी के बाद हमने पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट अडॉप्ट करने की सोची क्योंकि हम ब्रिटिशर्स के साथ रह करके बहुत कुछ सीख चुके थे और उसको अब हमें इम्प्लीमेंट करना था. क्लास जो पार्लियामेंट्री एग्जीक्यूटिव होती है इसमें ये होता है कि अभी देखो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर दोनों एक दूसरे पर इंटरडिपेंडेंट होते हैं. ठीक है हमारे यहाँ इसको इम्प्लीमेंट किया गया हमारे यहाँ प्रेजिडेंशियल जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर थे उन्होंने जानबूझ करके इंडिया को पार्लियामेंट्री एग्जीक्यूटिव को अपनाने को बोला क्योंकि यहाँ जो भी एग्जीक्यूटिव होते हैं उनको लेजिस्लेचर जो कि जिसमें जनता के प्रतिनिधि पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव बैठते हैं उनके प्रति रिस्पॉन्सिबल होना पड़ता है. अगर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स हमारे यहाँ ये प्रेजिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को इम्प्लीमेंट कर देते तो हमारे यहाँ जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड पर बैठता वो किसी के प्रति अकाउंटेबल नहीं होता तो उसके तानाशाह बनने की या डिक्टेटर होने की चांसेस बन जाती अगर वो ये डिपेंड हो जाता कि उसका पर्सनालिटी कैसी है. ठीक है तो हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स थे वो किसी तरह का रिस्क नहीं लेना चाहते थे. दैट इज़ वाई कॉन्स्टिट्यूशन मेकर ने हमारे इंडिया के लिए तय किया कि ये पार्लियामेंट्री एग्जीक्यूटिव इंडिया के लिए अपनाएंगे क्योंकि यहाँ पर एग्जीक्यूटिव जो होता है अपने वर्क के लिए ही इज रिस्पॉन्सिबल टू लेजिस्लेचर लेजिस्लेचर के प्रति रिस्पॉन्सिबल होता है कैसा भी हो और जब उसकी अकाउंटेबिलिटी तय हो जाती है तो हम ऐसा ही चाह रहे थे. हम अपने इंडिया के लिए ऐसा एग्जीक्यूटिव नहीं चाहते थे जो किसी के प्रति जिम्मेदार ना हो ना तो हमें एग्जीक्यूटिव को जनता के चुने हुए प्रतिनिधियों के प्रति रिस्पॉन्सिबल बनाना था. दैट इज़ वाई वी अडॉप्ट द पार्लियामेंट्री एग्जीक्यूटिव ऑफ डेमोक्रेसी इसीलिए हमने इंडिया ने अपनाया क्लास. तो आई होप यू अंडरस्टैंड कि वाई इंडिया वॉज अडॉप्टेड द पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ एग्जीक्यूटिव बोथ एज अ नेशनल लेवल एज वेल एज एट द स्टेट लेवल क्लास. तो अकॉर्डिंग टू दिस सिस्टम पार्लियामेंट्री सिस्टम प्रेजिडेंट हु इज़ द फॉर्मल हेड ऑफ द इंडिया एंड द प्राइम मिनिस्टर एंड द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर विच रन द गवर्नमेंट एट द नेशनल लेवल एट द स्टेट लेवल एग्जीक्यूटिव कॉम्प्रोमाइज़ द गवर्नर एंड द चीफ मिनिस्टर एंड द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर. ठीक है तो ये पार्लियामेंट्री फॉर्म क्लास द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया वेस्टेड द एग्जीक्यूटिव पावर ऑफ द यूनियन फॉर्मली इन द प्रेसिडेंट. जो एग्जीक्यूटिव पावर होती है हमारे इंडिया में प्रेसिडेंट के ही हाथों में निहित है बट इन रियलिटी द प्रेसिडेंट एक्सरसाइज दिस पावर थ्रू द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हेडेड बाय प्राइम मिनिस्टर. यानी कि प्रेसिडेंट जब अपने कार्य करता है तो वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जिसका हेड प्राइम मिनिस्टर होता है उससे उसके माध्यम से ही काम करता है उसकी एडवाइस लेकर के ही काम करता है. द प्रेजिडेंट इज़ इलेक्टेड फॉर द पीरियड ऑफ 5 ईयर बट देयर इज़ नो डायरेक्ट इलेक्शन बाई द पीपल फॉर द ऑफिस ऑफ प्रेजिडेंट. प्रेजिडेंट की जो पोस्ट होती है उसके लिए हमारे यहाँ इलेक्शन का प्रोविज़न नहीं है. ठीक है प्रेजिडेंट जो होता है इनडायरेक्टली इलेक्ट होता है. प्रेजिडेंट को इलेक्ट करने के लिए देयर इज़ अ बॉडी जिसमें जो लोकसभा
के एमपी, राज्यसभा के एमपीज, इसके अलावा राज्यों की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के जो एमएलएज होते हैं वो पोलिंग करते हैं और इनके वोट के थ्रू ही जो है प्रेसिडेंट इलेक्ट होता है। तो प्रेसिडेंट इज इनडायरेक्टली इलेक्टेड पर्सन, ठीक है। तो प्रेसिडेंट इनडायरेक्टली इलेक्ट होता है, दिस मीन्स दैट द प्रेसिडेंट इज इलेक्टेड नॉट बाय द ऑर्डिनरी सिटीजन बट बाय द इलेक्टेड एमएलए एंड एमपी, जनता के द्वारा न चुन करके बल्कि प्रेसिडेंट जो है एमएलए एमपीज के थ्रू चुना जाता है। और द इलेक्शन टेकन प्लेस अकॉर्डिंग विद द प्रिंसिपल ऑफ प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन विद द सिंगल ट्रांसफरेबल वैल्यू। और प्रेसिडेंट को अलग करने का जो मेथड है प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन विद द सिंगल ट्रांसफरेबल वैल्यू का यूज करा जाता है। क्लास नाउ कम ऑन द आर्टिकल 17(4)(1), ठीक है। क्लास पावर एंड पोजीशन ऑफ प्रेसिडेंट, ओके। क्लास फर्स्ट वी विल डिस्कस हियर द पावर आर्टिकल 17(4)(1). टेल अबाउट द पावर एंड पोजिशन ऑफ द प्रेसिडेंट। देखो हमारे क्लास हमारे जो मूल संविधान में ये था कि देयर शैल बी देयर इज अ एक प्राइम मिनिस्टर होगा, सॉरी देयर इज अ प्रेसिडेंट, एक प्रेसिडेंट होगा हु वर्क ऑन द एडवाइस, जो उसकी सलाह लेकर के काम करेगा। जो हमारे ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में ये प्रोविज़न है कि एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगा जिसका हेड प्राइम मिनिस्टर होगा और वो प्रेसिडेंट को उसके कार्यों में हेल्प करेगा और उनकी मदद लेकर के प्रेसिडेंट काम करेगा। बट जब इंदिरा गांधी की गवर्नमेंट आई तो उन्होंने जो कॉन्स्टिट्यूशन में बदलाव किए, उन्होंने कहा कि भाई जो प्रेसिडेंट होगा तो प्रेसिडेंट शैल वर्क अकॉर्डिंग द अकॉर्डेंस विद द एडवाइस गिवन बाई द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हेडेड बाई द प्राइम मिनिस्टर। और इंदिरा गांधी की सरकार ने उसको बॉन्ड कर दिया कि जो प्रेसिडेंट होगा उसको हमेशा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जिसका हेड प्राइम मिनिस्टर है उसकी एडवाइस पे ही काम करना होगा, बॉन्ड कर दिया इंदिरा गांधी के समय में। तो फिर दिक्कतें पैदा हुई। फिर नेक्स्ट जो गवर्नमेंट आई जनता पार्टी की गवर्नमेंट ने, उसने चीज़ों को फिर से वापस सही किया और आर्टिकल 17(4) का फर्स्ट पार्ट यही कहता है कि देयर शैल बी अ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर विद द प्राइम मिनिस्टर एट द हेड, हेड के रूप में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगा उसका प्राइम मिनिस्टर उसका हेड होगा और वो क्या करेगा टू एड एंड एडवाइज द प्रेजिडेंट, वो प्रेजिडेंट की मदद करेगा और उनको एडवाइस देगा। हु शैल इन एक्सरसाइज ऑफ हिज फंक्शन अकॉर्डिंग विद द सच डिसाइड, और प्रेसिडेंट अपने जब ड्यूटी परफॉर्म करेगा तो वो इन एडवाइस के हिसाब से काम करेगा। लेकिन इसके साथ साथ एक और व्यवस्था इसमें जोड़ दी गई कि प्रेसिडेंट में रिक्वायर्ड, अगर प्रोवाइडेड दैट द प्रेसिडेंट में रिक्वायर्ड द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर टू रिकंसिडर सच एडवाइस। लेकिन अगर मान लो प्रेसिडेंट ऐसे एडवाइस से एग्री नहीं करता है तो वो क्या करेगा, वो उस एडवाइस को फिर से वापस कर देगा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को रिकंसिडर करने के लिए, फिर से पुनर्विचार करने के लिए। और इस तरह से प्रेसिडेंट की स्थिति मजबूत की गई कि वो अगर उसको लगता है कि भेजा गया जो भी एडवाइस है सही नहीं है तो उसको वापस कर सकता है फिर से विचार करने के लिए। लेकिन क्लास अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर फिर से उसको वापस भेजते हैं, फिर से एडवाइस भेजते हैं तो नेक्स्ट टाइम प्रेसिडेंट वापस नहीं करेगा, ही वॉज बाउंड, वह बाध्य है उसको मानने के लिए। तो इस तरह से जो नेक्स्ट इंदिरा गांधी के बाद की सरकार आई उसने जो प्रेसिडेंट की जो सिचुएशन है उसको थोड़ा और मजबूत बनाया, यानी कि प्रेसिडेंट अगर किसी बिल को वापस कर देता है तो दे हैव अ लॉट्स ऑफ वेट, प्रेसिडेंट की पावर
काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है. तो दैट इज़ वाई दिस इज़ नोन एज डिस्क्रिप्टिव पावर ऑल्सो.